हम हैं अभयदानम पक्षी अस्पताल में। यहाँ आप देख सकते हैं बहुत सारी डक्स किस प्रकार से यहाँ पानी पी रही हैं और किस तरह से पंख फैला के उड़ने के प्रयास कर रही हैं। ये जारविस जी हैं और ये भी छोटे से पपियाँ आराम से सो रहे हैं। आइए आपको पक्षी अस्पताल दिखाते हैं। ये बर्ड रेस्क्यू करने की एम्बुलेंस है। यहाँ पर पहला सेक्शन है बीमार कबूतरों का। यहाँ पर जो लकवे आदि बीमारियों के कबूतर आते हैं वो रखे हुए हैं। कोने में बैठे हैं। ज़्यादा बीमार कबूतरों के लिए अलग सेक्शन है। ये उनकी दवाइयाँ लिखी हैं। ये थोड़े जो कबूतर ठीक हो जाते हैं उनको इस बड़े सेक्शन में ट्रांसफ़र कर देते हैं जिससे वो उड़ना सीख सकें। इतने सारे कबूतर ठीक हो गए हैं। सबसे पहले ज़्यादा बीमार होते हैं, पहले वाले कमरे में रखते हैं, उसके बाद यहाँ ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं। यहाँ पर अभी 2 मोर भी आए हैं। अभी पिछले हफ्ते एक मोर रिलीज़ किया है जो ठीक हो चुका था। इसी हफ्ते 2 बीमार मोर आए हैं जो ठीक होने पर उड़ा दिए जाएंगे। यहाँ पर थोड़े बेटर जो हालत में कबूतर हैं वो सारे यहाँ पर हैं और 2 तोते भी अभी दिखाई दे रहे हैं। ये भी थोड़े से इंजर्ड हैं, ठीक होने पे इनको भी उड़ा दिया जाएगा। ये डक्स के नहाने के लिए पूल है। सारी डक्स अब नहाने का इनका टाइम हो रहा है तो आ रही हैं लाइन से। इसमें खरगोश हैं, पूरा अलग सेक्शन है, आराम कर रहे हैं। सारे मस्त सो रहे हैं इस टाइम। ये रोटी खा रहा है। रैबिट्स हैं। रैबिट्स का पूरा सेक्शन अलग है। इसके बाद यहाँ पर रेस्क्यू किए हुए मुर्गे और तीतर जैसे दिखने वाले यहाँ पर जीव हैं। ये शायद तीतर ही हैं। सुंदर सुंदर यहाँ पर छोटे छोटे चूजे आए थे, बड़े हो गए हैं। और ये ब्लैक कलर के तीतर जैसे कुछ मुर्गे हैं। यहाँ पर इनका पूरा अलग सेक्शन है मुर्गों का। बतख अपने नहाने के लिए आ चुकी हैं। यहाँ पर ये रेस्क्यू किया हुआ बकरा है जिसको यहाँ 3 साल पूरे हो चुके हैं। ईद पर स्लॉटर होने से हमारी वॉलंटियर हिना जी ने इसको बचाया था, तब से यहाँ पर पूरा फ्री घूमता है। ये 2 ईमू हैं, शुतुरमुर्ग जैसे बड़े बड़े प्राणी। पूरे एरिया में आज़ाद घूमते हैं, खाते पीते रहते हैं। इस समय आराम कर रहे हैं। बहुत ही शांत स्वभाव के हैं। खड़ा हो गया है अब ये। और ये दिगंबर जैन मंदिर सोनपुरा में बहुत ही सुंदर छोटा सा मंदिर है। शांतिनाथ भगवान की प्रतिमा यहाँ पर विराजमान है जो अरिहंतगिरी से आई है। बहुत प्राचीन प्रतिमा है। तमिलनाडु में अरिहंतगिरी से यहाँ पर लाई गई है प्रतिष्ठित प्रतिमा, बहुत प्राचीन। ये पूरा बहुत ही सुंदर यहाँ पर मंदिर। जय बोली शांतिनाथ भगवान की जय। यहाँ मंदिर के लिए पानी इत्यादि गर्म किया जाता है।
प्रक्षाल करने के लिए, धोती पहनने के लिए स्थान। जय बोलिए शांतिनाथ भगवान की जय। अंतरम सिद्धारम सुपंचनमोकारो लाडं च गरलम। जय भगवान की जय। इसके साथ वाला जो पूरा खेत है वो भी अभयदानम के पास ही है पूरा। उसमें जो कोई बड़े जानवर इत्यादि आते हैं वो रखे जाते हैं। शोर मचाती हुई बतखें। देखिए बतखें नहा रही हैं। खूबसूरत नज़ारा। मेरे से तीतर आवाज़ कर रहे हैं। ये हमारी और आती हुई देखिए सारी डक्स आराम से शांति से तैर रही हैं। बहुत ही सुंदर। ये बर्ड एम्बुलेंस। जियो और जीने दो। इस पे लिखा है वीगन बने, दुग्ध और दुग्ध उत्पादों के विकल्प अपनाएं, गो वीगन। अभयदानम की एम्बुलेंस। आप शुतुरमुर्ग देख सकते हैं यहाँ पर। ईमू बोलते हैं इसको। कैसे दिख रहा है, ऊपर सोलर से यहाँ पर लाइट चलती है। ये बकरे भाई सब बैठे हैं। अभयदानम पक्षी अस्पताल, गो वीगन। ये पूरा रास्ता बर्ड हॉस्पिटल का। मंदिर, बहुत ही शांति है यहाँ पर चारों तरफ। ये जारविस जी हैं, मस्त बैठे हैं, खूब मोटे हो गए हैं।